के पूठ कांटा का बीज पूठ कांटो सुनिड़ो होनो कभी अपने बाड़ के सारे या खेरडी के सारे यहाँ लगे पुठा पुठा कांटा लगेड़ा बिंगा 5-7 बीज एक पत्तो लियागी सामने पानी में उकालगी बिने और थोड़ो हरियो हरियो सो पानी हो जाए बिंगो बिन उकालगे छान लिया पानी ने बिन आपके सौंती बहुत पी लिया एक बार दिन गई पी लिया तो कितनी तकड़ी खांसी आती हो कोई वो सर्दी को मौसम है इसो ये क्या खांसी आने लग जाए बंद को नहीं है कितनी दवाई ले लियो तो वो इलाज में बरत के देखियो आप फिर बताइयो बिना देखे मैं इलाज बरते बिना कौन बता सारा ने राम राम।